एक बस पहाड़ों की घाटी से धीरे धीरे गुजर रही थी। चारों ओर ऊंचे पहाड़। अचानक एक कुत्ता बस के सामने कूद पड़ा और ड्राइवर ने जोर से ब्रेक लगा दिए। दरवाजा खुलते ही कुत्ता फुर्ती से बस में घुसा और सीधे उस आदमी की ओर दौड़ा जिसके हाथ में एक बैग था। पलक झपकते ही कुत्ते ने बैग छीन लिया और बस से बाहर भागकर उसे गहरी खाई में फेंक दिया। अगले ही पल जोरदार धमाका हुआ। बस के यात्रियों ने जोर जोर से ताली बजानी शुरू कर दी। कुत्ता खुशी खुशी पूंछ हिलाता रहा, लेकिन उससे किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।